अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा केला खाने के फ़वाइद। केले में मौजूद पोटेशियम आपके पट्ठों की सेहत को फ़रोग़ देता है और आपके एसाबी निज़ाम को मजबूत बनाता है। इसके अलावा है आपको उम्र के साथ होने वाली गुर्दे की पथरी के होने के ख़तरे से बचाता है। पोटेशियम आपकी खून की शरियानों को खोलता है, जिसके नतीजे में आपका ब्लड प्रेशर काबू में रहता है। इसके साथ साथ पोटेशियम आपको फालिज होने के ख़तरे से दूर रखता है और बढ़ती उम्र के साथ साथ आपकी हड्डियों को भी महफूज रखता है। तो दोस्तों, आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और ऐसी वीडियोस, इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए बेल आइकन भी दबाइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।